ये नैनीताल में अभी जब त्रासदी आई थी, बहुत पानी गिरा था, उसके बाद रोडों का हाल देखिए आप। अबे आराम से चलाना बे, चले जाएंगे नीचे वरना पहाड़ गई। देखिए कितनी ख़राब रोड है, आराम से भाई आराम से। बहुत ख़राब रोड है इधर की, हल्का सा चूके नहीं कि नीचे अबे गाड़ी आ रही है, आराम से आराम से आराम से। बहुत ख़राब रोड है नैनीताल की। बारिश के बाद आप लोग अगर आ रहे हैं तो बहुत संभाल करके आए गाइस। निकाल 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 निकाल, आराम से आराम से आराम से। ठीक है गाइस, आराम से आइए, बहुत ख़राब रोड है इधर की।